Good morning, students. Let's start our lecture. So up till now, within the subject that is Introduction to Computer, we have completed that is topic. Within Unit 1, we have completed topic 1.1, that is Introduction to Computer. And within that, we have seen what is computer, that is definition of computer. After then, we have seen functions of computer, and within functions of computer, we have seen that is there are 5 functions: receive input, process information, produce output, store information, and control. After that, we have seen that computer is also known as data processor and why it is known as data processor. Then we have seen characteristics of computer, and within characteristics of computer, there were many different characteristics such as speed, accuracy, diligence, versatility, power of remembering, no fillings, storage, and word length. After that, we have seen the topic that is 1.2, that is applications of computer, right? And within this topic, we have seen that in which different fields computer is used, that is medical field, education field, science and engineering, architecture and manufacturing, entertainment, communication, business, publishing, banking, and government, right? So these were the topics which we have completed up till now within the subject that is Introduction to Computer. Today we will see the topic that is 1.4, that is block diagram and functional units of computer, right? Now the diagram which you are able to see up jo screen pe diagram dekh rahe ho, right? That is the block diagram, and within this diagram there are many functional units, right? Ki jo computer ke andar hote hai. For example, first is input unit, then it is storage. This is the storage unit, then it is output unit, then it is ALU, that is arithmetic and logic unit, control unit, and central processing unit, right? So these are many different functional units which are present within the computer, right? And this diagram is known as block diagram of the computer. Now let's see how it works. Pehle hum dekhte hain ki ye kaise work hota hai, aur uske baad hum sare units detail mein dekhenge, right? So the first unit, that is input unit. Now what will happen? पहले अगर जो भी हम इंस्ट्रक्शन और डेटा देंगे, राइट, दैट इज प्रोग्राम और डेटा हम एज एन इनपुट देंगे, वो इनपुट यूनिट के पास जाएगा, राइट? इनपुट यूनिट विद द हेल्प ऑफ इनपुट इंटरफेसेस और विद द हेल्प ऑफ इनपुट डिवाइसेस वो इनपुट लेगा. उसके बाद क्या होगा, वो इनपुट ऑब्वियसली पहले स्टोर होगा, तो स्टोरेज यूनिट पिक्चर में आएगा, राइट? सो जो भी इनपुट आएगा वो पहले स्टोर होगा. उसके बाद अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शन जो इनपुट मिली है वो डेटा के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, और ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए ALU, दैट इज अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, वर्क करेगा, राइट? ऑपरेशन परफॉर्म करने के बाद जो भी इंटरमीडिएट रिजल्ट होंगे या फिर फाइनल रिजल्ट होंगे, वो सारे रिजल्ट फिर से स्टोरेज यूनिट के अंदर स्टोर होंगे, दैट इज प्राइमरी स्टोरेज के अंदर स्टोर होंगे. एंड इफ द रिजल्ट इज टू बी स्टोर्ड परमानेंटली, अगर रिजल्ट परमानेंटली स्टोर करने की जरूरत है तो वो सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर स्टोर होंगे. एंड आफ्टर दैट वो जो रिजल्ट मिला है, मतलब जो रिजल्ट आउटकम आया है, वो आउटपुट यूनिट के ऊपर वो यूजर को हम डिस्प्ले करेंगे, that is either on the monitor or we can also take out the print out of the result, or it can also be spoken out with the help of speaker, right? So with the help of output devices wo result hum user ko denge. Now the thing is that input unit, storage unit or output unit and ALU, that is arithmetic and लॉजिकल यूनिट, ये सारे यूनिट को कंट्रोल करने के लिए जो यूनिट वर्क करता है, दैट इज कंट्रोल यूनिट. सो वी कैन से दैट कंट्रोल यूनिट इज द यूनिट जो सारे यूनिट्स को कंट्रोल करने के लिए वर्क करेगा,
And the most important part is the combination of control unit and ALU. Again, I repeat, the combination of control unit and ALU is known as central processing unit, that is your CPU, right? Again, I repeat, the combination of control unit and ALU, that is arithmetic and logic unit, is known as central processing unit, that is CPU, right? So these are the different units, or more precise, we can say ye sare functional units hai hamare computer system ke andar, right? Jo hamare jo bhi instructions aur data hum usko provide karte hai, usko process karne ke liye, right? Wo work karte hai, right? Now again I repeat, phir se hum dekhte hai ki ye pura kaise work karega. Hum computer ko instructions dete hai aur data dete hai, right? इंस्ट्रक्शन वो देते हैं कि डेटा को कैसे प्रोसेस करना है, डेटा के ऊपर कौन से ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं. वो जो हम देते हैं वो इनपुट यूनिट थ्रू, और इनपुट यूनिट के अंदर हमें इनपुट डिवाइसेस कंसीडर करने हैं, राइट? सो इनपुट यूनिट थ्रू वो कंप्यूटर को हम इनपुट देंगे. ऑब्वियसली जो भी इनपुट आएगा वो पहले कंप्यूटर के अंदर हमें स्टोर करना पड़ेगा, राइट? सो वो प्राइमरी स्टोरेज के अंदर वो स्टोर होगा. उसके बाद हमने जो उसको डेटा दिए है और वो डेटा के ऊपर जो भी ऑपरेशंस परफॉर्म करने हैं, वो हमने जो उसको इंस्ट्रक्शंस दिए है उसके हिसाब से ALU, दैट इज अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, उसके ऊपर ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा. अब ऑपरेशंस परफॉर्म करते समय अगर इंटरमीडिएट रिजल्ट आता है या फिर जो फाइनल रिजल्ट आता है वो हमें आउटपुट यूनिट को देना पड़ेगा ताकि हम यूजर को वो डिस्प्ले कर पाए, राइट? लेकिन उससे पहले वो जो इंटरमीडिएट रिजल्ट या फिर जो फाइनल रिजल्ट है वो पहले प्राइमरी स्टोरेज के अंदर स्टोर होगा, उसके बाद वो हम आउटपुट यूनिट को देंगे ताकि आउटपुट यूनिट वो सारी इंफॉर्मेशन एज ए रिजल्ट यूजर को डिस्प्ले कर सकता है, राइट? और जो भी रिजल्ट जनरेट हुआ है अगर वो परमानेंटली कंप्यूटर के अंदर स्टोर करने की जरूरत पड़े तो वो सेकेंडरी स्टोरेज का यूज करके हम उसको स्टोर कर सकते हैं, राइट? अब ये जो सारे यूनिट्स है, दैट इज इनपुट यूनिट, स्टोरेज यूनिट, आउटपुट यूनिट, एरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, ये सारे यूनिट्स को जो यूनिट कंट्रोल करता है दैट इज कंट्रोल यूनिट, राइट? एंड द कॉम्बिनेशन ऑफ कंट्रोल यूनिट एंड ALU, दैट इज नोन एज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, दैट इज योर CPU. अगेन आई रिपीट, द कॉम्बिनेशन ऑफ कंट्रोल यूनिट and arithmetic and process arithmetic and logical unit is known as CPU, that is central processing unit, right? Now the thing is that this CPU is also known as your processor. Again I repeat, this CPU is also known as the processor. अब तक आपने जो भी जिस हिसाब से कंप्यूटर को देखा है, राइट, आप लोग को यही पता है कि वो जो कैबिनेट होता है वो सीपीयू होता है, राइट? अगेन आई रिपीट, आप लोग ने अभी तक जैसे कंप्यूटर को देखा है, राइट, या फिर जैसे समझा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स को ऐसा होगा कि वो जो कैबिनेट होता है, बॉक्स टाइप जो कंप्यूटर के साथ जो आता है उसे हम सीपीयू कहते हैं, बट इट इज द रॉन्ग थिंग. It is not considered as a CPU. वो CPU नहीं होता है, वो सिर्फ एक कैबिनेट है. वो कैबिनेट के अंदर बहुत सारे दूसरे डिवाइसेस है, उसमें से एक छोटी सी चिप होती है जिसे हम CPU कहते हैं, दैट इज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. ये कैबिनेट के अंदर तो बहुत सारी दूसरी चीजें होती है, फॉर एग्जाम्पल आपकी हार्ड डिस्क होती है, रैम होती है, मदरबोर्ड होता है, फिर अगर आपने वो सीडी ड्राइव या डीवीडी ड्राइव अटैच किया है वो होता है, फिर आपका जो NIC कार्ड होता है जिसके थ्रू आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हो, वो सारी चीजें वो कैबिनेट के अंदर होती है, और वो मदरबोर्ड के ऊपर एक छोटी सी चिप होती है उसे हम CPU कहते हैं, दैट इज द प्रोसेसर, दैट इज योर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट. सो नाउ यू आर एबल टू नो के वो कैबिनेट को हम CPU नहीं कहते, दैट इज द रॉन्ग थिंग.
लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिन्होंने ऐसा ही सोचा होगा कि वो जो बॉक्स टाइप जो कंप्यूटर के साथ आता है उसे हम सीपीयू कहते हैं. नो, दैट इज नॉट द थिंग, राइट? सो अब आपको ये सारे यूनिट्स अलग अलग समझने हैं. वॉट इज इनपुट यूनिट, वॉट इज आउटपुट यूनिट, वॉट इज स्टोरेज यूनिट, वॉट इज अरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट, वॉट इज कंट्रोल यूनिट, वॉट इज सीपीयू, राइट? ये सारी चीजें आपको अलग अलग सोचनी है, राइट? आपको पता है कि कंप्यूटर के साथ ये जो अलग अलग डिवाइसेस होते हैं, राइट, उसे हम हार्डवेयर कहते हैं, और कंप्यूटर के अंदर जो हम इंस्टॉल करते हैं हम सॉफ्टवेयर कहते हैं, राइट? नाउ दिस हार्डवेयर इज डिवाइडेड इनटू डिफरेंट पार्ट्स, राइट? वो इनपुट इनपुट डिवाइस भी हो सकता है, आउटपुट डिवाइस भी हो सकता है, स्टोरेज डिवाइस भी हो सकता है, या फिर प्रोसेसिंग डिवाइस भी हो सकता है, राइट? सो हार्डवेयर्स आर आल्सो ऑफ डिफरेंट टाइप्स. डिवाइसेस विद द कंप्यूटर आर ऑफ डिफरेंट टाइप्स. वो किस हिसाब से वर्क करता है उसके ऊपर डिपेंड होगा कि वो कौन से टाइप का डिवाइस हम कहेंगे उसको. अगर वो प्रोसेसिंग करके देता है देन इट इज अ प्रोसेसिंग डिवाइस और प्रोसेसिंग हार्डवेयर. अगर वो इनपुट लेता है देन इट इज एन इनपुट डिवाइस, राइट? अगर वो आउटपुट देता है देन इट इज आउटपुट डिवाइस, और अगर वो डेटा स्टोर करता है देन दैट इज नोन एज स्टोरेज डिवाइस, राइट? सो दिस इज द ब्लॉक डायग्राम ऑफ द कंप्यूटर अलोंग विथ इट्स फंक्शनल यूनिट्स. ये आपको समझना है, राइट? अब हम क्या करते हैं, ये सारे यूनिट्स डिटेल में देखते हैं. सो लेट्स स्टार्ट्स विथ इनपुट यूनिट. नाउ देर आर, एज यू वी हैव सीन इन द डायग्राम, देर आर टोटल फाइव फंक्शंस, राइट? हमने ऑलरेडी देखे थे कि कंप्यूटर के टोटल फाइव बेसिक फंक्शंस है, दैट इज इनपुट, प्रोसेस, आउटपुट, स्टोर एंड कंट्रोल. उसी के हिसाब से अगर आप ये डायग्राम में देखोगे तो इन जो इनपुट का फंक्शन है वो ये इनपुट यूनिट करेगा, आउटपुट का फंक्शन है वो ये आउटपुट यूनिट करेगा, प्रोसेस का फंक्शन है वो ये ALU करेगा, राइट? स्टोर का फंक्शन है वो ये स्टोरेज यूनिट करेगा, और जो कंट्रोल का फंक्शन है वो ये कंट्रोल यूनिट करेगा. बट यू हैव टू सी दिस कंट्रोल यूनिट एंड ALU एज अ कॉम्बिनेशन, और उसे हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहेंगे. मीन्स जो हमने 1.1 में फंक्शंस ऑफ कंप्यूटर देखे थे, इफ यू कंपेयर दैट फंक्शंस विद द फंक्शनल यूनिट्स ऑफ कंप्यूटर देन ऑल्सो इट्स वन एंड द सेम. वहां पे फाइव फंक्शंस थे, यहाँ पे वो फाइव यूनिट्स है, राइट? सो द फर्स्ट यूनिट इज इनपुट यूनिट. एज वी नो कि अगर हमें कंप्यूटर के पास से कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करवाना है, राइट, कोई भी डेटा प्रोसेस करवाना है, तो पहले हमें वो चीज कंप्यूटर को इनपुट देनी पड़ेगी. हमें वो डेटा देना पड़ेगा और वो इंस्ट्रक्शंस कंप्यूटर को इनपुट देनी पड़ेगी कि इंस्ट्रक्शंस के हिसाब से वो डेटा के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करेगा. नाउ द थिंग इज दैट कोई बार ऐसा भी हो सकता है कि एक ही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें एक से ज्यादा बार उसे इनपुट देना पड़े, राइट? एंड दिस इनपुट इज गिवन टू द कंप्यूटर विद द हेल्प ऑफ इनपुट डिवाइस. अगेन आई रिपीट, हम कंप्यूटर को इनपुट डिवाइस का यूज करके इनपुट देंगे. एंड द इनपुट डिवाइसेज आर कीबोर्ड, माउस, स्कैनर, राइट, एक्सेट्रा. दीज आर द इनपुट डिवाइसेस जिसका यूज करके हम कंप्यूटर को इनपुट देंगे. नाउ द थिंग इज दैट हम कंप्यूटर को इनपुट देंगे इन द ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज. अगेन आई रिपीट, हम कंप्यूटर को इनपुट देंगे इन द फॉर्म ऑफ ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज. मतलब ह्यूमन बींग को जो लैंग्वेज समझ में आती है, मोर प्रिसाइज इट इज एन इंग्लिश लैंग्वेज, राइट, कि जिसका यूज करके हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं. बट द थिंग इज दैट इट इज नॉट ऑल द टाइम के बट द थिंग इज दैट कंप्यूटर को वो ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज समझ में नहीं आती है. कंप्यूटर को कौन सी लैंग्वेज समझ में आती है? बाइनरी लैंग्वेज समझ में आती है, दैट इज मशीन लैंग्वेज कंप्यूटर को समझ में आती है. Now, what will happen? हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं इन ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज, लेकिन अगर हमें कंप्यूटर के पास से प्रोसेस करवाना है तो हमें उसको किस में कन्वर्ट करना पड़ेगा? मशीन लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा. और वो मशीन लैंग्वेज इज बाइनरी लैंग्वेज की, जिसके अंदर हम उसे कन्वर्ट करते हैं.
So what will happen? हम कंप्यूटर को विद द हेल्प ऑफ इनपुट डिवाइस ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में इनपुट देते हैं. अब इनपुट डिवाइस का टास्क है, इनपुट डिवाइस का काम है कि उसको मशीन लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है ताकि कंप्यूटर को समझ में आए, राइट. और एक बार वो मशीन लैंग्वेज के अंदर वो कन्वर्ट कर देता है, उसके बाद वो फर्दर प्रोसेसिंग के लिए उसको कंप्यूटर को दे देगा, राइट. सो द थिंग इज दैट वी कैन से ये जो ट्रांसफॉर्मेशन होता है फ्रॉम ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज टू मशीन लैंग्वेज या फिर बाइनरी लैंग्वेज, दैट इज डन विद द हेल्प ऑफ इनपुट इंटरफेसेस, और मोर प्रिसाइज वी कैन से इट इज डन विद द हेल्प ऑफ इनपुट डिवाइसेस, राइट. सो इन शॉर्ट, अगर हमें इनपुट डिवाइस के फंक्शंस को लिस्ट आउट करने हैं, मतलब इनपुट डिवाइस कौन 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 से काम करेगा, कौन कौन से वर्क करेगा, अगर हमें ये लिस्ट आउट करना है, देन वी कैन से कि इनपुट डिवाइसेस थ्री डिफरेंट टास्क परफॉर्म करता है. फर्स्ट, वो आउटसाइड वर्ल्ड से, मतलब यूजर के पास से डेटा और इंस्ट्रक्शंस एक्सेप्ट करेगा, मतलब वो इनपुट लेगा. उसके बाद वो जो ह्यूमन रीडेबल लैंग्वेज है या फिर ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में जो इनपुट मिला है उसको कंप्यूटर को समझ में आए ऐसी लैंग्वेज के अंदर वो कन्वर्ट करेगा, और उसके बाद वो जो कन्वर्टेड डेटा है वो कंप्यूटर सिस्टम को सप्लाई करेगा ताकि वो उसके ऊपर फर्दर प्रोसेसिंग कर पाए, राइट. सो इन शॉर्ट वी कैन से के इनपुट डिवाइसेस थ्री डिफरेंट फंक्शंस परफॉर्म करेगा, राइट. फर्स्ट, इट विल टेक इनपुट एज अ डेटा एंड इंस्ट्रक्शन फ्रॉम द यूजर. सेकंड, इट विल कन्वर्ट द डेटा एंड इंस्ट्रक्शन इनटू द फॉर्म कि जो कंप्यूटर को समझ में आए. एंड थर्ड, वो क्या करेगा, वो जो कन्वर्टेड डेटा है वो कंप्यूटर सिस्टम को सप्लाई करेगा ताकि फर्दर हम कंप्यूटर सिस्टम उसे प्रोसेस कर सके, राइट. सो स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट इनपुट यूनिट, दैट इज द फर्स्ट यूनिट विद इन द ब्लॉक डायग्राम ऑफ द कंप्यूटर, राइट. नाउ द सेकेंड यूनिट इज स्टोरेज यूनिट. As the name says, obviously storage unit का काम क्या होगा, उस store करने का काम होगा, मतलब जो भी data है, जो भी instructions है, जो भी results है, right, वो सारी चीजें वो store करेगा, right. Now what is this thing, what is the scenario, first input unit से जो भी data आते हैं उसे तो वो store करना ही पड़ेगा ताकि further वो processing करने के लिए दे सके, राइट. उसके बाद वो जो प्रोसेस होता है, कंप्यूटर जो भी इंस्ट्रक्शन के हिसाब से डेटा को प्रोसेस करता है, राइट, वो प्रोसेसिंग के वक्त जो भी बीच में रिजल्ट्स जनरेट होते हैं, दैट इज इंटरमीडिएट रिजल्ट्स या फिर फाइनल रिजल्ट्स, जो भी रिजल्ट्स जनरेट होते हैं वो स्टोर करने का काम भी किसका है, स्टोरेज यूनिट का है. एंड मोर प्रिसाइज, अगर परमानेंटली कोई भी डेटा, कोई भी इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर के अंदर स्टोर करना है, देन टू दैट टास्क इज डन बाय स्टोरेज यूनिट. अगेन आई रिपीट, अगर परमानेंटली कोई डेटा स्टोर करना है तो भी वो टास्क किसका है, स्टोरेज यूनिट का है. स्टोरेज यूनिट मतलब टेम्पररी डेटा या फिर परमानेंट डेटा, दोनों टाइप के डेटा, दोनों टाइप की इंफॉर्मेशन वो स्टोर करेगा, राइट. Now the thing is that जो भी इनपुट आते हैं उसे भी स्टोर करना पड़ेगा, जो रिजल्ट है उसे भी स्टोर करना पड़ेगा, राइट. इनपुट आता है उसे स्टोर करना पड़ता है बिकॉज उसके बाद वो डेटा के ऊपर एक्चुअल प्रोसेसिंग स्टार्ट करना होता है, और जो रिजल्ट जनरेट होता है उसे स्टोर करना है बिकॉज वो आउटपुट यूनिट को देना पड़ेगा ताकि वो यूजर को दे सके, राइट. सो दिस आर द थिंग्स विच वी नीड टू कंसिडर अबाउट द स्टोरेज यूनिट. हमें स्टोरेज यूनिट के बारे में इतनी चीजें कंसिडर करनी है, राइट. मीन्स वी कैन से, अगर हम स्टोरेज यूनिट के स्पेसिफिक फंक्शंस की बात करें, राइट, तो ऑब्वियसली द इम्पॉर्टेंट फंक्शन ऑफ स्टोरेज यूनिट इज टू स्टोर द इंफॉर्मेशन. लेकिन वो कौन कौन से टाइप की इंफॉर्मेशन स्टोर करेगा, इफ वी टॉक अबाउट दैट, देन वी कैन से फर्स्ट, जो यूजर इनपुट यूनिट थ्रू इनपुट देता है, राइट, वो स्टोर करेगा. अब इनपुट यूनिट थ्रू जो इनपुट आता है, दैट इज डेटा एंड इंस्ट्रक्शन, राइट, वो स्टोर करेगा. सेकंड, इंटरमीडिएट रिजल्ट स्टोर करेगा. प्रोसेसिंग के वक्त
अगर प्रोसेसिंग के बीच में जो रिजल्ट्स जनरेट होते हैं विच आर नॉट द फाइनल रिजल्ट्स राइट दे आर जस्ट द इंटरमीडिएट रिजल्ट्स मतलब बीच में जो रिजल्ट्स जनरेट होते हैं वो राइट उसे भी स्टोर करने का काम किसका है स्टोरेज यूनिट का है एंड द थर्ड थिंग इज फाइनल रिजल्ट जो प्रोसेसिंग के बाद जनरेट होता है जो हमें आउटपुट डिवाइस को देना होता है राइट दैट ऑल्सो इज स्टोर्ड बाई द स्टोरेज यूनिट ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम राइट सो वी कैन से देर आर थ्री स्पेसिफिक फंक्शंस ऑफ स्टोरेज यूनिट राइट ऑब्वियसली स्टोर करने का ही काम है लेकिन वो कौन कौन से डेटा स्टोर करता है उसके हिसाब से ये जो फंक्शंस है स्टोरेज यूनिट के राइट दे हैव बीन डिवाइडेड इनटू थ्री डिफरेंट फंक्शंस फर्स्ट जो इनपुट आता है वो भी स्टोर करता है सेकंड इंटरमीडिएट रिजल्ट होता है वो भी स्टोर करता है एंड थर्ड जो फाइनल रिजल्ट होता है उसे भी वो स्टोर करता है right so these are the different things or we can say these are the specific functions which are performed by the storage unit right now as we have seen within the diagram right that the storage unit are of two types first is primary storage and second is secondary storage so let's see both of the type of devices into brief that is there we can say that we have divided storage devices into two categories first is primary memory and second is secondary memory right now what is primary memory means aisi memory ki jiske andar जो इनपुट आता है वो भी पहले स्टोर होता है और जो हमें आउटपुट डिवाइस को आउटपुट देना है वो भी पहले उसी के अंदर स्टोर होता है right so this primary memory which is also known as primary storage right ye sari cheeze jo bhi processing ke waqt ya fir input ke waqt ya fir output ke waqt jo bhi cheeze jo bhi data jo bhi instructions aate hain wo sari cheeze store karne ka kaam sabse pehle kiska hai primary memory ka hai ya fir primary storage ka hai right and within primary storage you can consider two kinds of memory first is ram and second is rom again I repeat primary storage ke andar aap two types of memory consider kar sakte ho first is ram that is your random access memory aapke computer system ki ram right and the second is rom that is read only memory aisi memory ki jiske andar se hum sirf read kar sakte hai uske andar write nahi kar sakte right so these are the two different types of memory which are considered within primary storage or primary memory and the most important thing about the primary storage is it works in a very fast manner Again, I repeat, ये जो इंफॉर्मेशन स्टोर करता है मतलब हम प्राइमरी मेमोरी के अंदर जो इंफॉर्मेशन स्टोर करते हैं जो रिट्राइव करते हैं इट इज डन इन अ वेरी फास्ट मैनर प्राइमरी मेमोरी वी कैन से इन शॉर्ट वी कैन से दैट प्राइमरी मेमोरी इज फास्टर देन सेकेंडरी मेमोरी If we compare primary memory and secondary memory, then we can say that primary memory is faster than secondary memory. Right? Now another difference between primary memory and secondary memory is jab bhi aap computer ko switch off karoge matlab turn off karoge shut down karoge primary memory ke andar jo bhi data honge that is ram ke andar jo bhi data honge wo sare content will get lost again I repeat wo sare content lost ho jayenge because ram tabhi work karegi jab usko power supply milta hai लेकिन एक बार अगर हम कंप्यूटर को शट डाउन करते हैं पावर ऑफ कर देते हैं स्विच ऑफ कर देते हैं तो ऑब्वियसली कंप्यूटर सिस्टम में से पावर सप्लाई चला जाएगा दैट्स व्हाई जब भी पावर सप्लाई चला जाएगा रैम के अंदर जो भी डेटा होंगे वो लॉस्ट हो जाएंगे सारे कंटेंट लॉस्ट हो जाएंगे राइट बट दिस इज नॉट द केस विद सेकेंडरी मेमरी अगेन आई रिपीट दिस इज नॉट द केस विद सेकेंडरी मेमरी सो दिस इज द सेकेंड डिफरेंस between primary memory and secondary memory third is primary memory is faster than secondary memory and the primary memory is the first memory which is accessed by all the units of computer system it is costlier than secondary storage
अगेन आई रिपीट, अगर हम सेकेंडरी स्टोरेज और प्राइमरी स्टोरेज को कंपेयर करें, देन प्राइमरी मेमोरी इज कॉस्टलियर देन सेकेंडरी मेमोरी, राइट? एंड अनदर थिंग इज दैट्स वाई सारे कंप्यूटर्स के अंदर प्राइमरी स्टोरेज लिमिटेड होती है. अगेन आई रिपीट, दैट्स वाई सारे कंप्यूटर्स के अंदर प्राइमरी स्टोरेज लिमिटेड होती है. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप कंप्यूटर लेने जाओगे तो आपकी प्राइमरी मेमोरी जो होगी दैट इज रैम, इट विल बी आइदर 4 GB, 8 GB, 16 GB. लेकिन अगर आप सेकेंडरी स्टोरेज लेने जाओगे देन इट विल बी 1 TB, 5 TB, दैट इज टेराबाइट, एंड जीबी इज जस्ट अ गीगाबाइट, राइट? सो दिस इज द डिफरेंस, बिकॉज प्राइमरी मेमोरी ऑब्वियसली इट इज कॉस्टलियर देन सेकेंडरी स्टोरेज, राइट? Now, if we talk about secondary storage, so the example of secondary storage is your hard disk and floppy disk. Again, I repeat, example of secondary storage is, we can say it is your hard disk and floppy disk. As we have already seen the comparison, that is secondary storage is costlier, sorry, secondary storage is cheaper and slower than primary memory. Again, I repeat, secondary memory is slower and cheaper than primary memory. As I have told that primary memory is costly and faster. So, agar hum usko reverse mein dekhe, to secondary memory is slower and cheaper than memory. Means, agar hum compare kare, by comparing the devices, then we can say that hard disk is slower than RAM, that is primary memory, right? Now, what is the thing? Secondary storage kab kaam aate hai? अगर हमें कोई डॉक्यूमेंट स्टोर करना है, अगर हम जो प्रोग्राम्स बनाते हैं उसे स्टोर करना है, या फिर जो हम डेटा प्रोसेस करते हैं डेटाबेस के अंदर, वो सारी चीजें अगर हमें स्टोर करनी है तो वहां पे हम सेकेंडरी स्टोरेज का यूज करेंगे. मीन्स वी कैन से कि अगर एक बार प्रोग्राम रन होता है एंड आफ्टर दैट अगर रिजल्ट को परमानेंटली स्टोर करने की जरूरत पड़े, at that time those results are transferred to secondary storage. उस वक्त वो सारे results secondary storage के ऊपर transfer हो जाएंगे और वो permanently store हो जाएंगे, right? So this is the important thing कि जो आपको secondary storage के बारे में consider करना है. So the important thing is सेकेंडरी स्टोरेज परमानेंटली डेटा स्टोर करेगा एंड प्राइमरी स्टोरेज टेम्पररी डेटा स्टोर करेगा. सेकेंड, सेकेंडरी स्टोरेज स्लोअर है वेयर एज प्राइमरी स्टोरेज फास्टर है. थर्ड, सेकेंडरी स्टोरेज चीपर है वेयर एज प्राइमरी स्टोरेज इज कॉस्टलियर. फोर्थ, प्राइमरी स्टोरेज विल लॉस द डेटा. अगेन आई रिपीट, प्राइमरी स्टोरेज विल लॉस द डेटा व्हेन एवर द कंप्यूटर इज स्विच ऑफ, वेयर स्टोरेज के अंदर से डेटा लॉस नहीं होगा, राइट? सो दीज आर मेनी डिफरेंट पॉइंट्स के जो आपको प्राइमरी स्टोरेज और सेकेंडरी स्टोरेज के बारे में याद रखना है. एंड द एग्जाम्पल ऑफ प्राइमरी मेमोरी इज रैम एंड रोम, वेयर एज द एग्जाम्पल ऑफ सेकेंडरी मेमोरी इज हार्ड डिस्क एंड फ्लॉपी डिस्क, राइट? सो ये दोनों स्टोरेज के बारे में मैंने आपको ब्रीफ एक्सप्लेनेशन भी दिया एंड अलोंग विद दैट मैंने आपको डिफरेंसेस भी बताए, राइट? ओके, नाउ द अनदर यूनिट इज ऑब्वियसली आउटपुट यूनिट. मीन्स वी कैन से दैट द जॉब ऑफ आउटपुट यूनिट इज रिवर्स ऑफ इनपुट यूनिट, ऑब्वियसली, बिकॉज इनपुट यूनिट का काम है इनपुट लेना और आउटपुट यूनिट का काम है आउटपुट देना, राइट? इन शॉर्ट वी कैन से कि अगर हमें कंप्यूटर के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी रिजल्ट है, वो हमें आउटसाइड वर्ल्ड को देना है, दैट इज यूजर को फिर से देना है, एट दैट टाइम हम आउटपुट यूनिट का यूज करेंगे. फॉर एग्जाम्पल, हमने जो यूजर को डेटा दिया था उसके ऊपर से जो हमने इंस्ट्रक्शन दी थी, कंप्यूटर ने उसको प्रोसेस कर दिया, कंप्यूटेशन कर दिया, कैलकुलेशन कर दिया, अब रिजल्ट जनरेट हुआ है, ऑब्वियसली वो रिजल्ट हमें यूजर को देना पड़ेगा, राइट? और वो रिजल्ट हम यूजर को आउटपुट यूनिट के थ्रू देंगे, राइट? अनदर इम्पोर्टेंट थिंग, हमें पता है कि जो भी रिजल्ट जनरेट हुआ है वो बाइनरी फॉर्म में है,
ऑब्वियसली कंप्यूटर ने रिजल्ट जनरेट किया है, तो वो कंप्यूटर को जो लैंग्वेज समझ में आती है उसी के अंदर होगा, एंड दैट इज द मशीन लैंग्वेज, और मोर प्रिसाइज वी कैन से इट विल बी इन द बाइनरी फॉर्म, राइट? मतलब जो रिजल्ट जनरेट हुआ है वो बाइनरी फॉर्म में है, और यूजर को बाइनरी लैंग्वेज समझ में नहीं आएगी, ऑब्वियसली जीरो और वन आपको समझ में नहीं आएगा. नाउ व्हाट विल बी द सिनेरियो, आउटपुट यूनिट को क्या करना पड़ेगा, जो भी रिजल्ट उसको बाइनरी फॉर्म में मिले हैं उसे उसको यूजर अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करना पड़ेगा, एंड आफ्टर दैट वो रिजल्ट यूजर को डिस्प्ले कर सकते हैं. जैसे इनपुट यूनिट का काम था ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज से बाइनरी लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करना, तो ऑब्वियसली आउटपुट यूनिट का काम होगा बाइनरी लैंग्वेज से ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में कन्वर्ट करना, right? So these are the important things, or we can say these are the tasks that are to be performed by the output unit, right? And this transformation is done with the help of output interfaces. And obviously, आपको already examples पता है, that is monitor, printer, speaker, right? These are the output devices. अगर हम output unit के specific functions को list out करें, राइट, देन द फर्स्ट फंक्शन इज वो कंप्यूटर ने जो रिजल्ट कैलकुलेट किया है, राइट, वो एक्सेप्ट करेगा, राइट. उसके बाद वो रिजल्ट को ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज के अंदर कन्वर्ट करेगा, एंड आफ्टर दैट जो कन्वर्टेड रिजल्ट है वो आउटसाइड वर्ल्ड को सप्लाई करेगा, right? So these are the three specific functions, or these are the three specific tasks that are done by the output unit. Again, I repeat, that are done by the output unit. Jaise input unit ke three tasks the, same way output unit ke bhi three task hai. Again, I repeat, output unit ke jo three specific functions hai, wo kaun se hai? कंप्यूटर ने जो रिजल्ट कैलकुलेट किया है, कंप्यूट किया है, राइट, वो रिजल्ट को वो एक्सेप्ट करेगा, ऑब्वियसली वो रिजल्ट बाइनरी फॉर्म में होंगे, मशीन लैंग्वेज में होंगे, जो यूजर को समझ में ऑब्वियसली नहीं आएंगे. दैट्स व्हाई सेकंड टास्क आउटपुट यूनिट का क्या होगा, ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज में उसको कन्वर्ट करना, मतलब मशीन लैंग्वेज से ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल लैंग्वेज के अंदर उसको कन्वर्ट करना. And after that, third task will be जो भी converted result है वो outside world को supply करना, और obviously outside world को वो either soft copy और hard copy के form में वो supply कर सकता है. अगर soft copy के form में supply करना है तो वो monitor के ऊपर display करेगा, अगर hard copy के form में उसको supply करना है then वो printer के ऊपर वो output printout भी आ सकता है, right? So these are the three specific functions or three specific tasks that are performed by output unit. Now the another unit is arithmetic and logic unit, right? We can say जो actual execution होता है, जो actual calculation perform होता है, जो actual operations perform होते हैं, वो सारी चीजें arithmetic and logic unit के अंदर perform होते हैं. अगेन आई रिपीट, हम जो एक्चुअल एग्जीक्यूशन की बात करते हैं, एक्चुअल कैलकुलेशन की बात करते हैं, एक्चुअल ऑपरेशंस की बात करते हैं, वो सारी चीजें एरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट परफॉर्म करता है. मीन्स वी कैन से कि जो भी प्रोसेसिंग का काम है, राइट, वो सारा प्रोसेसिंग वो ये एरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट परफॉर्म करता है, राइट. अगर कैलकुलेशन की बात करें वो भी ALU करेगा, कंपैरिजन की बात करें वो भी ALU करेगा, अगर कोई डिसीशंस लेने हैं वो भी ALU के अंदर जो ऑपरेशंस परफॉर्म होंगे उसके ऊपर से सारे डिसीशंस आएंगे. और अगर हम बेसिक ऑपरेशंस की बात करें, दैट इज एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिविजन, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, वो सारी चीजें भी ALU परफॉर्म करेगा, right? Means we can say, in short, ALU will perform all the calculation, all the logical operations, और उसके बाद वो जो भी result generate होता है, वो result वो storage unit को transfer कर देगा, ताकि वो storage unit उसको store करे और उसके बाद उसको output unit को transfer करे, output unit को supply करे, ताकि वो user को वो दे सके, right? So again I repeat,
अगर हम शॉर्ट बात करें देन द प्रोसेसिंग ऑफ ऑल द थिंग राइट प्रोसेसिंग ऑफ ऑल द थिंग इज डन बाय ALU दैट इज एरिथमेटिक एंड लॉजिक यूनिट राइट सारे कैलकुलेशंस की बात करें वो भी ALU करता है एक्चुअल एग्जीक्यूशन की बात करें वो भी ALU करता है कंपैरिजंस की बात करें वो भी ALU करता है डिसीजंस लेने की बात करें वो भी ऑपरेशंस परफॉर्म होके ALU करता है बेसिक ऑपरेशंस की बात करें दैट इज एडिशन प्लस सब्ट्रैक्शन माइनस मल्टीप्लिकेशन डिवीजन राइट ये सारी चीजें ALU परफॉर्म करता है राइट मीन्स वी कैन से कि ALU सारे कैलकुलेशंस करेगा सारे ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा और उसके बाद वो रिजल्ट किसे देगा स्टोरेज यूनिट को वो रिजल्ट ट्रांसफर कर देगा राइट नाउ द अनदर यूनिट इज कंट्रोल यूनिट राइट नाउ व्हाट इज कंट्रोल यूनिट कंट्रोल यूनिट सारे दूसरे यूनिट्स को कंट्रोल करेगा अगेन आई रिपीट कंट्रोल यूनिट क्या करेगा सारे दूसरे यूनिट्स को कंट्रोल करेगा वो इनपुट यूनिट को इंस्ट्रक्शन देगा कि उसे कब इनपुट लेना है राइट और कहाँ पे स्टोर करना है वो आउटपुट यूनिट को इंस्ट्रक्शन देगा कि उसे कौन सी चीजें यूजर को डिस्प्ले करनी है कब डिस्प्ले करनी है वो स्टोरेज यूनिट को इंस्ट्रक्शन देगा कि उसे कौन कौन सी चीजें स्टोर करनी है अगर ALU में से जो डेटा आते हैं उसे स्टोर करने हैं कि नहीं है स्टोरेज यूनिट में से कब डेटा ALU को देने हैं प्रोसेसिंग करने के लिए ALU को वो इंस्ट्रक्शन देगा कि उसे कहाँ से डेटा लेने हैं कहाँ से इंस्ट्रक्शन लेनी है स्टोरेज यूनिट तो बहुत बड़ा है वो स्टोरेज यूनिट में से कहाँ से मेमोरी के कौन से लोकेशन पे से उसे डेटा लेने हैं कौन सी इंस्ट्रक्शन लेनी है कब प्रोसेसिंग करना है कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है इन शॉर्ट सारी चीजें विद इन द कंप्यूटर सिस्टम कब करनी है कैसे करनी है कहाँ पे करनी है कहाँ पे स्टोर करना है ईच एंड एवरी थिंग इज कंट्रोल्ड बाय कंट्रोल यूनिट Again, I repeat, each and everything within the computer system is controlled by control unit, right? Again, अगर उसे input unit को वो instruction देगा कि उसे कब input लेना है, input लेने के बाद वो कहाँ पे store करना है, output unit को वो instruction देगा कि उसे कौन से data user को display करना है, कब display करना है, storage unit को instruction मिलेगी control unit के पास से कि उसे कौन से data store करने हैं, कहाँ पे store करने हैं, ALU में से कौन से data लेने हैं, ALU को वो instruction देगा कि उसे data कहाँ से लेने हैं, instruction कहाँ से लेनी है राइट इन शॉर्ट वी कैन से के कंप्यूटर सिस्टम के अंदर सारे यूनिट्स को कौन से टास्क करने हैं कब करने हैं सारी चीजें कंट्रोल कौन करेगा कंट्रोल यूनिट ये सारे ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा राइट एंड द लास्ट इज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट दैट इज CPU इन शॉर्ट वी कैन से इट इज योर प्रोसेसर राइट If we talk about central processing unit, then we can say that control unit and ALU, that is your arithmetic and logic unit of the computer system, together is known as central processing unit. जैसे मैंने आपको डायग्राम में बताया था, that is the combination of control unit and arithmetic and logic unit is known as central processing unit. राइट सो वी कैन से के वो क्या करेगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट क्या करेगा कैलकुलेशंस परफॉर्म करेगा डिसीजंस लेगा राइट इन शॉर्ट कंप्यूटर के अंदर सारी चीजें वो कंट्रोल करेगा अगर हम ह्यूमन बॉडी और कंप्यूटर को कंपेयर करें देन द ब्रेन ऑफ द ह्यूमन बॉडी इज कंपेयर्ड विद द CPU ऑफ कंप्यूटर सिस्टम अगेन आई रिपीट अगर हम ह्यूमन बॉडी और कंप्यूटर सिस्टम को कंपेयर करें देन वी कैन से दैट द ब्रेन ऑफ ह्यूमन बॉडी इज सिमिलर टू द CPU दैट इज सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम जैसे ब्रेन हमारे बॉडी के सारे पार्ट्स को इंस्ट्रक्शंस देता है डायरेक्शंस देता है कि उसे क्या क्या ऑपरेशन परफॉर्म करना है कब हाथ उठाना है कब हाथ नीचे रखना है राइट उसके हिसाब से अगर हम CPU की बात करें देन CPU ऑल्सो डज द सेम थिंग बट
विदिन द कंप्यूटर सिस्टम, राइट? ब्रेन प्रोसेस करता है, ह्यूमन बॉडी के अंदर ब्रेन सारी इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करता है एंड उसके बाद वो डिसीजंस लेता है. लाइकवाइज सीपीयू भी सारी इंफॉर्मेशन प्रोसेस करता है एंड आफ्टर दैट इट विल जनरेट द रिजल्ट, वो डिसीजन लेगा, राइट? सो दीज आर द मेनी डिफरेंट थिंग्स विच यू नीड टू कंसिडर ऑफ सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, राइट? सो वी कैन सी दीज आर द फंक्शन यूनिट्स ऑफ द कंप्यूटर system, that is input unit, output unit, storage unit, arithmetic and logic unit, control unit and central processing unit, right? Storage unit ke andar aapko do cheeze consider karni hai, primary storage and secondary storage. Or central processing unit is the combination of arithmetic and logic unit and control unit, right? So students, this is the block diagram and functional units of computer system jo maine aapko diagram ke upar se pehle explain kiya and after that humne usko detail mein bhi sari cheeze dekhi, right? So this unit, that is unit 1.4, is completed over here, right? Now let's talk about the intermediate result jo ek student ne pucha tha. All right, for example, मैंने कंप्यूटर को ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए दिया है 2 + 3 + 5, राइट? कंप्यूटर क्या करेगा, वो सारी चीजें एक साथ नहीं करेगा. वो क्या करेगा, पहले ये दोनों का करेगा. तो वो क्या करेगा, 2 + 5. तो 2 + 5 का रिजल्ट क्या आया, 5. दिस 5 इज कंसिडर्ड एज इंटरमीडिएट रिजल्ट. उसके बाद ये 5 के साथ ये 5 को वो ऐड करेगा, सो द फाइनल रिजल्ट विल बी 10. सो दिस इज फाइनल रिजल्ट, राइट? एंड दिस 5 पे जो आपको 2 + 3 के ऊपर से मिला है, दैट इज इंटरमीडिएट रिजल्ट. ओके, अब आपको पता चल गया है व्हाट इज फाइनल रिजल्ट एंड व्हाट इज इंटरमीडिएट रिजल्ट, दैट इज टू बी कंसिडर्ड विद इन कंप्यूटर. All right. Now still if you have any doubt, आप मुझे बता सकते हो and after that we will end our lecture over here.